साथियों नमस्कार, स्वागत है हमारे चैनल इजी स्टडी फार्मेसी में। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे ग्रीन लिंक्टस एल सिरप के बारे में। साथियों ग्रीन लिंक्टस एल ओरल सस्पेंशन है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जानेंगे एमआरपी, कंपोजिशन की बात करेंगे, डिस्क्रिप्शन, यूजेस, बेनिफिट, साइड इफेक्ट की बात करेंगे और इसकी डोज के बारे में बात करेंगे और ये वर्क कैसे करता है। साथियों इसकी एमआरपी जो है 100 ml की 142 रुपये 32 पैसा। कहने का मतलब है 142 रुपीज़ 32 पैसा है 100 ml का। और लैबोरेटरीज ग्रीफो प्राइवेट लिमिटेड करके फार्मास्यूटिकल कंपनी है, उसका प्रोडक्ट है। साथियों ग्रीन लिंक्टस एल ओरल सस्पेंशन एक एंटी टिश्यू मेडिसिन है और ये क्या करती है, ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ। कहने का मतलब है बलगम नहीं निकलता है, नो स्पुटम, नो बलगम, नो म्यूकस। कहने का मतलब है सर्दी जुकाम बुखार हो जाता है, सर्दी जुकाम ठीक हो जाता है, उसके बाद जो खांसी आती है, आवाज़ वाली खांसी होती है और उसमें बलगम नहीं निकलता है, तो ऐसे केस में ग्रीन लिंक्टस एल बहुत अच्छा रिस्पांस करता है। ये क्या करता है, इट सुप्रेस द कफ बाय रिड्यूसिंग द एक्टिविटी ऑफ कफ सेंटर इन द ब्रेन। और एक नर्व होती है ब्रेन के सेंटर में, उसको जाके डिप्रेस कर देता है, उससे खांसी आना बंद हो जाता है। साथियों सभी केमिस्ट की दुकान पे आसानी से मिलेगा ग्रीन लिंक्टस एल। 142 रुपये 32 पैसे की एमआरपी है। कंपोजिशन की बात करेंगे तो वैसे तो इसमें जो लीवोक्लोपेरास्टीन जो मिला है वो एक ही कंपोजिशन है, लेकिन इसमें थोड़ा सा डिफरेंट है। लीवोपेरास्टीन जो है 20 mg मिला है और साथ ही साथ लीवोपेरास्टीन हाइड्रोक्लोराइड HCl जो है 20 mg मिला हुआ है। दोनों 20 mg बट सेम दवाई है, थोड़ा सा डिफरेंस है। फ्रैंको इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी का ये प्रोडक्ट है साथियों। और ये यूजेस की अगर बात करेंगे तो जैसा कि डिस्क्रिप्शन में बताया, ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ, नो प्रोडक्शन ऑफ कफ, नो बलगम, नो म्यूकस। और उसमें क्या होता है, एलर्जिक सिम्टम जैसे होते हैं, वाटरी आइज होता है, छींक बहुत आती है, थ्रोट इरिटेशन होता है, नोज इरिटेशन होता है, उसमें भी इसका उपयोग बहुत अच्छा कर सकते हैं। साथियों इसको पीने से कुछ छड़ी साइड इफेक्ट है, जैसे कि पाल्पिटेशन होता है, थकान हो जाती है, फैटिगी होती है, सर में दर्द होने लगता है, स्लीपलेसनेस हो जाता है, जीआईटी डिस्टर्बेंस हो जाता है, कन्फ्यूजन होता है। ये कुछ छड़ी साइड इफेक्ट है। अब साथियों इसकी डोज की बारे में बात करेंगे तो एडल्ट है तो दिन में 3 बार लेगा 7.5 ml 1.5 चम्मच, और 14 या 12 साल से 3 साल से एबव का बच्चा है तो 5 ml सुबह दोपहर रात में लेगा। साथियों वर्क कैसे करता है ग्रीन लिंक्टस एल। साथियों जैसा कि अभी डिस्क्रिप्शन में बताया, एंटी टिश्यू कफ सुप्रेसेंट है और ये क्या करता है, सुप्रेस बाय रिड्यूसिंग द एक्टिविटी ऑफ कफ इन द सेंटर ऑफ ब्रेन, और ब्रेन में जाके उसको डिप्रेस कर देता है। इस तरह से पेशेंट ठीक हो जाता है। तो साथियों वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा। साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। साथियों नमस्कार।